नमस्कार दोस्तों, ब्लॉग मासे में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज जो है हम आप लोगों के लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर आए हैं। अगर आप होंडा SP 125 के यूज़र है या आपने इस बाइक को परचेज़ किया है तो आपको भी ये प्रॉब्लम ज़रूर आता होगा जो मैं आज बताने वाला हूँ। दोस्तों मैं ये बाइक जो है लगभग 6-7 महीने से यूज कर रहा हूँ और दोस्तों इस बाइक में जो है मैं कई दिनों से मतलब 4-5 महीने से कुछ जो है प्रॉब्लम है, जो कि इसके फ्रंट टायर है जो आगे चक्का है उस तरफ में जो है काफ़ी मतलब नॉइज़ आता है। मतलब जैसे कोई नट अगर ढीला हो जाए तो घर नट ढीला होने का इस तरह का कोई आवाज़ आता है, जो कि मैं बहुत दिनों से मैं ये प्रॉब्लम जो है ऑब्ज़र्व कर रहा हूँ। लेकिन मैं कई दिनों से मैं समझ नहीं पा रहा था, लेकिन फाइनली जो है अब मैं समझ गया हूँ कि इसका जो है ये प्रॉब्लम क्या है और ये प्रॉब्लम कहाँ से आ रहा है। तो मैं इस प्रॉब्लम के बारे में आपको मैं डिटेल्स में बताने वाला हूँ और साथ ही साथ मैं आपका इसका सॉल्व भी बताने वाला हूँ कि इसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि आप जब भी मतलब कोई ख़राब रास्ता हो, जैसे कि रोड थोड़ा टूटा फूटा हो, मतलब ज़्यादा खड़बड़ रास्ता हो, ऊंचा नीचा वाला रास्ता हो, अगर उस रास्ते में अगर आप बाइक को ड्राइव करेंगे तो आपको ज़रूर आगे चक्का की तरफ से कुछ आवाज़ ज़रूर सुनाई मिलेगा, ज़रूर कुछ आवाज़ आएगा और वो हमेशा आवाज़ आते ही रहेगा। लेकिन कोई भी प्लेन रास्ता हो, मतलब रास्ता अच्छा हो, कोई भी ख़राब ना हो रास्ता, तो उस रास्ते में इस तरह का प्रॉब्लम नहीं होता है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये आवाज़ जो है वो कहाँ से आता है। तो दोस्तों ये जो आवाज़ है वो अगला चक्का का जो कॉम्बो ब्रेक सिस्टम है, ये कॉम्बो ब्रेक सिस्टम से ये आवाज़ आता है। और मैं कई दिनों से मैं ये समझ नहीं पा रहा था, लेकिन फाइनली जो है मैं अब समझ गया हूँ कि ये आवाज़ है कहाँ से आता है। ये देखिए दोस्तों, ये यहाँ पे थोड़ा सा ढीला, चलते चलते जो है ब्रेक यूज होते होते वो थोड़ा सा ढीला हो जाता है, जिसकी वजह से अगर ऊंचा नीचा या उबड़ खाबड़ रास्ते में अगर आप ड्राइव करेंगे तो ये जो है चक्का जो है वो अप एंड डाउन होगा, तो उसकी वजह से जो है ये नट जो है आवाज़ करता है और आपको ऐसा लगेगा जैसे कि कोई नट ढीला है, वो कभी भी खुल के गिर सकता है, इस तरह का आवाज़ आएगा। और दोस्तों अगर आप नए बाइक परचेज़ किए हैं तो जाहिर सी बात है नए बाइक में अगर इस तरह का आवाज़ आता है तो आपको अच्छा नहीं लगेगा, जैसे कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। इस प्रॉब्लम को लेकर मैंने सर्विस सेंटर भी गया था, लेकिन सर्विस सेंटर वाले ने मुझे कहा कि जिस दिन जो है सर्विस सेंटर फाँका रहेगा, भीड़ कम रहेगा, उस दिन आप आइएगा तो मैं अपना जो है एक इंजीनियर को भेज दूँगा आपके साथ और वो जो है आपका प्रॉब्लम ऑब्जर्व कर लेगा। लेकिन मैं जब लेकर जाता हूँ तो सर्विस सेंटर के आसपास के जो रास्ते हैं वो बिल्कुल सही रहते हैं, तो जिसकी वजह से जो है वो आवाज़ नहीं हो पाता है और जो है वो लोग प्रॉब्लम डिटेक्ट नहीं कर पाता है। तो मेरा प्रॉब्लम सोल्व भी नहीं कर पाया सर्विस सेंटर वाला। तो लास्ट में मुझे ही इसके बारे में पता करना पड़ा, मतलब थोड़ा सा डिटेल्स में मुझे ध्यान देना पड़ा। बाइक को चलाते समय हर वक्त मुझे ध्यान देना पड़ता था, उसके बाद जो है मुझे ये प्रॉब्लम पता चला है। तो दोस्तों अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो रहा है तो आप एक काम कर सकते हैं, आप जो है या तो ये पूरा जो है कॉम्बो ब्रेक सिस्टम का ये जो पूरा पोर्शन है इसे आप जो है चेंज करवा सकते हैं। ये पूरा जो है यहाँ से चेंज करवा सकते हैं, या फिर आप इसमें ग्रीसिंग करके जो है इसका नट जो है वो सर्विस सेंटर जाकर टाइट करवा सकते हैं। उसके बाद ये आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। और दोस्तों आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, अगर आपका सस्पेंसन अगर ठीक से काम अगर नहीं करता है तो ये आवाज़ कुछ ज़्यादा और भी ज़्यादा ज़ोर से होगा, मतलब कुछ ज़्यादा ही नॉइज़ करेगा। अगर ये आपका सस्पेंसन जो है वो सही से काम करेगा तो ये जो है ये कम जंप होगा और ये कम हिलेगा, जिसकी वजह से जो है थोड़ा नॉइज़ थोड़ा कम होगा। तो ये जो है मेरा प्रॉब्लम है और ऐसे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया है आज तक मेरा बाइक में। मैं लगभग 6 महीने से यूज कर रहा हूँ, बिल्कुल सब कुछ सही है, कोई भी ऐसा मेजर प्रॉब्लम नहीं है जो कि मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ। बस दोस्तों वीडियो को यहीं पर मैं ख़त्म करता हूँ, दाइन करता हूँ। अगर आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों इसी तरह का मैं हमेशा वीडियो लाता रहूँगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो या फिर कोई भी नया अपडेट आया हो तो उस रिगार्डिंग जो है मैं वीडियो लाता रहूँगा। और कोई भी अगर नया बाइक लॉन्च हो या कोई भी नया बाइक से रिलेटेड भी वीडियो मैं लाता रहता हूँ और साथ ही साथ मैं ब्लॉगिंग भी करता हूँ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरा हर वीडियो जो है आप तक पहुँचता रहे और कोई वीडियो आप मिस ना कर पाए। तो मैं यहीं पर वीडियो डाइन करता हूँ। तब तक जय हिंद, वंदे मातरम। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।